Hello and good afternoon, friends. Welcome to CEC Live Lectures. Dear friends, today in this session we are going to talk on one of the another interesting topics, and the topic is State of Democracy in South Asia and its assessment. We would be assessing in detail about the condition of the democracy in the different countries, and for this very discussion we have again with us in our studios Professor Sanjay Bharadwaj. Professor Sanjay Bharadwaj is teaching in Center for South Asian Studies, School of International Studies, JNU. Friends, if you want to ask questions from Professor Sanjay Bharadwaj on today's topic, then you can call straight in the CEC studios. You can contact us through a toll-free number. Our number is 1-800-110-430. I repeat, our number is 1-800-110-430. You are requested to call in the last 10 minutes of the lecture so that you may have the in-depth knowledge on today's topic after listening to it, and afterwards, yes, we promise to give answers to your questions. So, dear friends, let's welcome our guest, Professor Sanjay Bharadwaj, once again, and we are going to talk on State of Democracy in South Asia. Hello, sir. Welcome to the lecture. Yes. Thank you, Pithika ji, and good afternoon. Today, I'm going to speak on State of Democracy in South Asia, particularly the South Asian countries. I have taken 7 countries of part of my lecture and discussion, and I'm trying to assess the state of democracy, because there is a debate when you're going and when you're exploring the democratic institutions in all South Asian countries, and when you talk to the Indian proudly will say we are the largest functional democracy in the world. And then you are going to other countries like Nepal, like Bangladesh, like Pakistan, and you talk about like Pakistan. They will say, oh yes, we are also a democracy. So if all the countries, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, India, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, all these countries are democratic, so what is the difference? So in this today's lecture, I am trying to assess the state of democracy, that what type of democracies we are having and what are the differences among these democratic countries, if all are democratic countries. So I have taken help of some studies has been done, like Economic Intelligence Unit has done some, they published the democratic index. For that, on the basis of I try to assess, but I have also also having experience of visiting all these South Asian countries, and I also realized that what kind of democratic institutions are there. So today I'm going to discuss about the state of democracy. As we are well aware that before 1947, agar 1947 se pehle aap का अगर आप इतिहास देखते हो दक्षिणी एशिया का, तो ज़्यादातर जो दक्षिणी एशियाई कंट्री थे, जिसमें श्रीलंका था, भारत जो कि भारत पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के ब्रिटिश इंडिया के पार्ट थे, और म्यांमार आप देखते हैं कि ये ब्रिटिश कॉलोनियल कॉलोनीज थे, और इसमें द कॉलोनियल मास्टर्स दे रूल मोर देन 200 ईयर्स फॉर देयर वेस्टेड or with interest, or you can say for their profit making business and kind of things. Ek 1947 ka jab ke pehle ka agar hum itihas dekhte hain, aur 1947 ke baad jab Bharat aur Pakistan independent state ke roop mein emerge hua, udhar Sri Lanka 1948 mein, udhar आप म्यांमार को देखते हैं 1935 के बाद से, वहाँ पे ब्रिटिशर्स ने अपना कॉलोनी को उनको खाली किया, रिजीम को खाली किया, तो वहाँ से उसके अगर बैकग्राउंड में देखते हैं तो कहीं ना कहीं हम ये पाते हैं कि हमारा जो 1947 से पहले का जो बैकग्राउंड है, जो नेशनल मूवमेंट है, जो फ्रीडम स्ट्रगल है, उसका नेचर क्या था, वो किस तरीके का मूवमेंट था, और उसी से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि जो इंस्टीट्यूशंस, जो स्टेट 1947 के बाद में पोस्ट इंडिपेंडेंट जो स्टेट
अस्तित्व में आए उन स्टेट का किस तरीके की का पॉलिटिकल सिस्टम था, क्या कॉन्फ्लिक्ट्स थे, कितना जो डेमोक्रेटिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं डेमोक्रेसी के, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, कितना इंस्टीट्यूशलाइज्ड हुए हैं। तो आज का जो लेक्चर है मैं इसमें मैं समझने की कोशिश की है और आपके सामने रखने का कोशिश किया है कि अगर भारत का फ्रीडम स्ट्रगल देखते हैं तो जो बेसिक इथोज हैं, जो प्रिंसिपल हैं, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जिसमें हम कहेंगे कि सेल्फ रूल है, डेमोक्रेसी है, सिविल राइट्स हैं, सेकुलरिज्म है, सोशलिज्म है, सोशल जस्टिस है, वीमेन एम्पावरमेंट है, तो ये जो बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बने, जो हमने 1950 में अडॉप्ट किया और जिसने एक स्ट्रॉन्ग लोकतंत्र की, एक कहेंगे मजबूत लोकतंत्र की एक आधारशिला रखी, ये कोई मुझे जो मेरा मेरा एक अंडरस्टैंडिंग है कि कोई हमने ये लाइब्रेरी और ड्राइंग रूम में बैठ के लिखे हुए प्रिंसिपल्स नहीं है, इन प्रिंसिपल्स का एक अपना लंबा इतिहास है। अगर आप कोई भी इश्यूज़ को उठाते हैं कि अगर आप देखते हैं कि जैसे वीमेन एम्पावरमेंट इश्यूज है तो आप ट्रेस करेंगे कि कहाँ से हमने वीमेन और जेंडर इक्वलिटीज़ की बात की, तो आपको राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती, ब्रह्म समाज, ये सब याद आएंगे जिन्होंने बाल विवाह का विरोध किया, विधवा विवाह का समर्थन किया। आर्य समाज ने बात की कि फीमेल चाइल्ड के लिए चौथी क्लास तक फ्री एजुकेशन कर दिया जाए, तो वो एक इतिहास है जो हम देखते हैं कि वीमेन एम्पावरमेंट और वीमेन को एक को को की भागीदारी को रिकॉग्नाइज करता है, और वो धीरे धीरे चलता चलता जब आप गांधी जी के मूवमेंट से में देखते हो कि चाहे उस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हो, सिविल डिसोबीडियंट मूवमेंट हो या क्विट इंडिया मूवमेंट हो, इसमें भी गांधी जी ने कोशिश किया, इंश्योर किया कि सभी क्लास, जेंडर और कम्युनिटी और रीजन और लैंग्वेज के लोगों का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, क्योंकि ये जो स्वतंत्रता जिसके लिए हम लड़ रहे हैं, जो अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे हैं, वो किसी एक व्यक्ति विशेष को की आज़ादी की बात नहीं है, ये पूरे समाज की, पूरे राष्ट्र की और भारत देश की आज़ादी की बात है। तो जैसे ये एक बेसिक प्रिंसिपल है, सोशल जस्टिस और सोशल इक्वलिटीज़ की बात आती है, तो हमारा ये 200 साल का इतिहास बयान करता है कि 1950 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जिसमें सबको बराबर वोटिंग राइट्स दिए गए हैं, जिनको सबको बराबर अधिकार दिए गए हैं, ये 200 साल का इतिहास है। जैसे दूसरा प्रिंसिपल की बात करते हैं, सेल्फ रूल और सिविल राइट्स की बात करते हैं, तो 1857 के बाद की क्रांति से हमने धीरे धीरे, खासकर जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई, उसके बाद से हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने सिविल लिबर्टीज़ को और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशंस की डिमांड रखना शुरू किया, और उसी के तहत डिफरेंट जो एक्ट हैं, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट इंट्रोड्यूस किए, 1909 का आया, 1919 का आया, 1935 का आया, और उसमें धीरे धीरे भारतीय लोगों को पॉलिटिकल पार्टिसिपेशंस का के अधिकार दिए जाने लगे, उनकी सिविल जो लिबर्टीज़ हैं, उनकी बेसिक जो राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स हैं, सिविल राइट्स हैं, पॉलिटिकल राइट्स हैं, इकोनॉमिक राइट्स हैं, उनको रिकॉग्नाइज किया जाने लगा। लेकिन जो सबसे बड़ी बात देखने को मिली कि हमने 1930 में ही पहली जब जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में हमने 1930 में ही स्वराज की डिमांड को रख दिया कि ये जो भारत आज़ाद होगा, जो डेमोक्रेसी की हम जब बात कर रहे हैं कि वो सेल्फ रूल होगा, स्वराज होगा, और इसमें सब क्या की भागीदारी से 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 कानून बनेंगे और जनता के भले की बात सोची जाएगी। तो आप देखते हैं कि जैसे सिविल लिबर्टी हुई या सिविल राइट्स हुए, डेमोक्रेटिक इथोज एंड वैल्यूज हुए, या सोशल इक्वलिटीज़ की बात कही, जैसे सोशल जस्टिस, और जिसमें खासकर 1950 के संविधान में एक वर्ग जो एससी और एसटी को ऑप्रेस्ड क्लास माना गया, जिनका सदियों से एक्सप्लोटेशन हुआ है, अगर आप उसको देखते हैं, उनके लिए संविधान में जो अफर्मेटिव एक्शंस और जो खास व्यवस्था की गई है, इसको इस बात को रिकॉग्नाइज किया गया है कि ये पर्टिकुलर कम्युनिटी या कास्ट के लोग सदियों से ऑप्रेस्ड रहे हैं, सप्रेस्ड रहे हैं, इनके लिए खास प्रोविजन किया जाना चाहिए। इसका भी कोई ऐसा नहीं है कि 1950 के
संविधान में लिख दिया गया, इसका भी एक अपना आंदोलन है। इसमें खासकर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का मूवमेंट आप देख सकते हैं, और जहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस खासकर गांधी जी के साथ में एक सहमति बनी और हमने पूना पैक्ट साइन किया, और वहीं से ही जो दलित समाज के दलित वर्ग हैं उनके अधिकारों को रिकॉग्नाइज किया, और 1950 में हमने संविधान में रिजर्वेशन की व्यवस्था की, किसी ने किसी तरीके का अपोजिशन नहीं किया। तो आप कह सकते हो कि सोशल जस्टिस का कॉन्सेप्ट वहीं आया। आप सेकुलरिज्म की के प्रिंसिपल की बात करते हैं, तो हम देखेंगे कि किस तरीके से सभी जेंडर, सभी क्लास और सभी रिलीजन के लोगों को साथ रखने की कोशिश किया गया, और जब सिविल डिसोबिडियंट मूवमेंट चल रहा था उसी वक्त खिलाफत मूवमेंट की भी गांधी जी ने वकालत की, उनका समर्थन किया कि नहीं, हम सबके अधिकारों के लिए लड़ेंगे और सबको साथ लेके सभी कम्युनिटीज़ के सभी रिलीजन के लोगों को नेशनल मूवमेंट मेन स्ट्रीम में जोड़ने की कोशिश की गई। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि जो धर्म था उसको कोई एक व्यक्तिगत कोड ऑफ कंडक्ट के रूप में देखा गया, एक इंडिविजुअल अफेयर के रूप में देखा गया, उसको राजनीतिक पर्पज से उपयोग करने के रूप में नहीं देखा गया। तो जो जितने भी प्रिंसिपल्स हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में, जितने भी ईथोज एंड वैल्यूज जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखते हैं, उनका एक लंबा इतिहास है। वो डेरिवेटेड कॉन्सेप्ट नहीं है, वो कंस्ट्रक्टेड कॉन्सेप्ट नहीं है, वो मोबिलाइज्ड कॉन्सेप्ट है, इवोल्व कॉन्सेप्ट है, जनता में इंटरनलाइज किया गया, मूवमेंट में इंटरनलाइज किया गया, उनके लिए खास लड़ाई लड़ी गई अंग्रेजों के खिलाफ भी और समाज के भीतर भी जो असमानताएं उनके खिलाफ भी। और हम 1950 में जो एक संविधान आया वो पूर्णतः लोकतांत्रिक संविधान के रूप में अस्तित्व में आया। लेकिन दूसरे जो राष्ट्र, अगर आप राष्ट्र राज्य का उदय हुआ, अगर आप पाकिस्तान को देखते हैं, तो पाकिस्तान का मूवमेंट देखिए, कंपेरिजन यही है कि अगर आप इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करते हैं, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का अपना एक फेडरल स्ट्रक्चर था। मद्रास कांग्रेस थी, बंगाल कांग्रेस थी, पंजाब कांग्रेस थी, और फेडरली डिवाइडेड था, और उसमें रिकॉग्नाइज किया गया था लाइक कि इनकी जो अपनी जो ज्योग्राफिकल डिफरेंस डाइवर्सिटीज है उसको एक्सेप्ट किया गया। जैसे गांधी जी ने कहा कि आई एम प्राउड टू बी गुजराती बट आई एम इंडियन, दैट काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग हैज़ बीन डेवलप्ड, और उसके आधार पर हमने जो नोशन ऑफ नेशन का डेवलप किया, यूनिटी इन डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट किया। लेकिन दूसरी तरफ आप पाकिस्तान मूवमेंट की बात करते, तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, उसका कोई विजन नहीं था, कोई खास इस तरीके का मूवमेंट नहीं था। निश्चित रूप से वो मुस्लिम राइट्स की और इक्वलिटी की बात करते थे, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी आज के दिन मानी जा रही हो मुस्लिम्स के, उनके अधिकारों की बात करते थे, लेकिन वो एक सिस्टम में रह के उनके अपने अधिकारों को बढ़ाने की बात कही गई। लेकिन अगर आप पाकिस्तान मूवमेंट की बात कहते हैं, तो उसमें आपको नजर आएगा कि ना कोई बहुत बड़ा एक काडर तैयार किया गया, ना कोई लीडरशिप तैयार की गई। 1947 के पाकिस्तान मूवमेंट के अगर लीडर्स को आप देखते हैं, तो गिने चुने लोगों का नाम आता है, मोहम्मद अली जिन्ना का नाम आता है, लियाकत अली का नाम आता है, और आप ईस्ट बंगाल में देखते हो तो सुहरवर्दी और फजलुल हक। लेकिन सुहरवर्दी और फजलुल हक खासकर फजलुल हक की बात कहते हैं, तो वो तो एक कृषक और श्रमिक नेता था, उनका कोई रिलीजन के प्रति कोई खास भाव नहीं था। तो मैं और दूसरी बात की जो विजनरीज थे पाकिस्तान के, उनका भी कोई विजन क्लियर नहीं था कि किस तरीके के आप पाकिस्तान में कौन शामिल होगा, किस कम्युनिटी की बात की जाएगी। कहीं पर रहमत अली और मोहम्मद इकबाल ने कहीं भी स्वीकार नहीं किया कि जो बंगे इस्लाम, जो ईस्ट बंगाल में जो मुस्लिम मेजोरिटी पीपल है, वो कभी पाकिस्तान के पार्ट होंगे कि नहीं होंगे। और जो सबसे बड़ी बात देखने को मिली, 1940 के जो लाहौर रेजोल्यूशन में भी कोई एक इस्लामिक स्टेट की बात नहीं की गई, उसमें भी एक प्लूरल और को रिलीजनिस्टिक स्टेट्स की बात की गई, कि उसमें भी दो एक तरीके से मोर देन वन मुस्लिम स्टेट्स की बात की गई। और 1940 में बेसिकली एक मैंडेट था जिसमें टू नेशन थ्योरी का, और भारत और पाकिस्तान का जिसमें विभाजन हुआ, उसको भी आप देखते हैं, तो आप जो वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस हैं, चाहे वो बलूचिस्तान हो, सिंध हो, पंजाब हो, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस हो, किसी में भी मुस्लिम लीग को मेजोरिटी नहीं मिली, खाली बंगाल में मिली। और बंगाल के लोगों ने भी एक तरीके से वो जो हिंदू जो डोमिनेंट सिस्टम था, जो फ्यूडल सिस्टम था, जो जमींदारी सिस्टम था, उससे बाहर आने के लिए उन्होंने
एक एक अपॉर्चुनिटी के रूप में इसको देखा और पाकिस्तान का साथ दिया. लेकिन 1971 तक जाते जाते उन्होंने भी जो पाकिस्तान का जो अपना एक कंस्ट्रक्ट था, जो अनडेमोक्रेटिक कंस्ट्रक्ट था, जो रिलीजियस कंस्ट्रक्ट था, उसको डिसऑन कर दिया, उसको एक्सेप्ट नहीं किया और 1971 में बांग्लादेश का निर्माण हुआ. तो आप जब बैकग्राउंड देखते हो भारत का, एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट के रूप में भारत का निर्माण हुआ, उसका अपना स्ट्रगल डेमोक्रेटिक था, वहीं पाकिस्तान का एक तरीके से इम्पोज और टॉप डाउन अप्रोच था. देखिए भारत में आप बॉटम अप अप्रोच के रूप में गांधी मूवमेंट, मास मूवमेंट के रूप में देखते हैं, लेकिन पाकिस्तान का एक तरीके से कंस्ट्रक्टेड और टॉप डाउन अप्रोच था. लीडर्स डिसाइड कर रहे थे कि तो एक डेमोक्रेसी के जो इथोज थे, जो प्रिंसिपल्स थे, जो वहाँ के लोगों में एक आना चाहिए था पाकिस्तान के निर्माण के लिए, वो नहीं आए. लेकिन वहीं पर मैं आपको दूसरा एक उदाहरण देता हूँ कि जब यूनाइटेड पाकिस्तान की बात कहते हैं तो यूनाइटेड पाकिस्तान में जब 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 ईस्ट पाकिस्तान के लोग, जो आज बांग्लादेश के लोग हैं, इन्होंने 1952 के बाद से जब उन्होंने बांग्ला को इक्वल स्टेट लैंग्वेज की का डिमांड किया और वहाँ से जो मूवमेंट शुरू किया अपने कल्चरल रिचनेस और बंगाली नेशनलिज्म और बंगाली अधिकार राइट्स की बात की, वहीं से आप देखते देखते 1966 में जो 6-point फॉर्मूला, उसमें बहुत कुछ डेमोक्रेटिक इथोज, प्रिंसिपल्स, इक्वल पार्टिसिपेशन डिसीजन मेकिंग्स एंड पॉलिसी मेकिंग की बात की गई, इक्वल इकोनॉमिक राइट्स की बात कही गई, फेडरल बैंक्स की बात कही गई, रीजनल ऑटोनॉमी की बात कही गई. तो वो धीरे धीरे, और उसका मैंडेट 1970 का जो इलेक्शन हुआ जिसमें आवामी लीग को मेजोरिटी मिली और सबसे ज़्यादा, और उनको उस वक्त के जो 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 सैनिक शासक थे याह्या खान, उनको शेख मुजीबुर रहमान को अपॉर्चुनिटीज़ देना चाहिए था क्योंकि आवामी लीग को मेजोरिटी सीट मिली थी और पीपीपी सेकंड लार्जेस्ट पार्टी थी, सेकंड लेकिन मेजोरिटी में नहीं थी. लेकिन ये कहीं ना कहीं पाकिस्तान में जो एक अनडेमोक्रेटिक जो इथोज प्रिंसिपल्स जो पिछले 1947 से पहले आया और 1947 के बाद में अयूब खान और फिर याह्या खान के टाइम में आया, तो कहीं भी डेमोक्रेटिक जो इथोज उनमें रूटेड नहीं हो पाए थे. और 1971 में मुजीबुर रहमान को पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बनने से रोक दिया गया और उसका खामियाजा ये हुआ कि एक बहुत बड़ी कीमत चुका के 1971 में डेमोक्रेटिक इथोज प्रिंसिपल्स के आधार पे बांग्लादेश का निर्माण हुआ. अगर आप बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स बांग्लादेश मूवमेंट को देखते हैं तो वो 4 pillar पे टिका हुआ था, डेमोक्रेसी, सेकुलरिज्म, सोशलिज्म एंड बंगाली नेशनलिज्म. कहने का तात्पर्य यह है कि जो आपको यहीं पर ही कंपैरिजन दिख जाएगा कि 1947 के पहले का जो इंडिया का मूवमेंट था बहुत कुछ हद तक डेमोक्रेसी की बात की, सेल्फ रूल की बात की, इंटरनलाइज था, मोबिलाइज था. पाकिस्तान के मूवमेंट में आपको ये चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी. और पोस्ट 1947 अगर पाकिस्तान देखते हो उसमें भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को कहीं पर भी इंस्टीट्यूशलाइज करने की कोशिश नहीं की. यहाँ तक आप कहिए कि कोई जनरल इलेक्शन नहीं हुआ पाकिस्तान में 1970 तक, कॉन्स्टिट्यूशन में भी सहमति नहीं थी किस तरीके का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, किस तरीके की राज्य व्यवस्था होनी चाहिए, पार्लियामेंट्री होनी चाहिए कि प्रेजिडेंशियल होनी चाहिए, यूनिटरी होनी चाहिए कि फेडरल होनी चाहिए, इस्लामिक स्टेट होना चाहिए कि सेकुलर स्टेट होना चाहिए, कहीं कोई सहमति नहीं थी. लेकिन वहीं साथ साथ जो एक पैरेलल ईस्ट पाकिस्तान में एक मूवमेंट चल रहा था बांग्लादेश का, वो 4 pillars पे बेस्ड था, जिसके लिए मैं कहा डेमोक्रेसी, सोशलिज्म, सेकुलरिज्म एंड बंगाली नेशनलिज्म. और ये 1971 में बांग्लादेश का उदय हुआ. तो आप तीनों देशों को आप देखते हो तो इनका आपको डेमोक्रेटिक जो पेस ऑफ डेमोक्रेसी है, जो मूवमेंट है डेमोक्रेसी का, उसमें आपको अंतर दिखाई देगा कि कौन कितना इंस्टीट्यूशनलाइज है, किस कंट्री का किन बातों पे ज़्यादा एम्फेसिस है, कितना किसका कितना मूवमेंट डेमोक्रेटिक मूवमेंट इंस्टीट्यूशनलाइज है. तो बेसिक जो चीज़ें मैंने आपको बैकग्राउंड बताया, वहीं पर श्रीलंका में बहुत कुछ पहले से ही डेमोक्रेटिक मूवमेंट की के लिए जो ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ रहे थे, कर रहे थे 1935 से लेके आ और 1948 में इंडिपेंडेंट स्टेट के रूप में आया. तो आप देख सकते हो कि श्रीलंका में भी
जो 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 स्टेट अस्तित्व में आया वो बहुत कुछ हद तक एक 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 डेमोक्रेटिक स्टेट था, लेकिन दूसरे जो अगर बाकी स्टेट्स को देखते हैं, अगर हम नेपाल में जाते हैं तो नेपाल बेसिकली 1769 में पृथ्वीनारायण शाह के द्वारा स्थापित राज्य था। उसके बाद 1846 में वहाँ पे कू के माध्यम से राणाओं ने सत्ता को हथिया लिया। 1846 से लेके 1950 तक 104 साल तक नेपाल राणा शाही के अंडर में रहा, और 1950 में फिर वो मोनार्की के हाथ में चला गया। लेकिन उनका कोई भारत का जो नेशनल मूवमेंट था उसका कोई खास फर्क नहीं पड़ा, और नेपाल आप कहें कि 1990 तक तो पूरी तरह से मोनार्की के अंडर में था। उसके बाद मोनार्की और डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को इंट्रोड्यूस किया गया, लेकिन मोनार्की के तहत ही उसका एक स्ट्रक्चर तैयार किया गया, लेकिन 2006 में पूर्णतः नेपाल में मोनार्की का ख़त्म किया गया, और ट्रांजिशन जो फेज चला, जो आज तक ट्रांजिशन का फेज नेपाल में चला आ रहा है, वो आप देख सकते हो कि अब रिपब्लिकन स्टेट हो गया नेपाल, लेकिन जो डेमोक्रेटिक जो इथोज हैं बहुत अभी भी बहुत कुछ हद तक इंस्टीट्यूशलाइज नहीं हो पाए हैं। अगर भूटान को देखते हैं तो भूटान में और नेपाल में दोनों ही मोनार्की था, लेकिन नेपाल में आप कहिए कि 1950 के बाद से जीपी कोइराला के टाइम से ये डेमोक्रेटिक मूवमेंट नेपाली कांग्रेस के नेतृत्व में चला आ रहा था, और धीरे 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 आज तक चलते हुए वो पूरे तरह इंस्टीट्यूशलाइज होने की प्रोसेस में है। तो ये एक बॉटम अप अप्रोच रहा नेपाल में, हालांकि बहुत कुछ हद तक काठमांडू सेंट्रिक था, लेकिन आप अगर भूटान को देखते हैं तो भूटान में टॉप डाउन अप्रोच है कि राजा ने लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया को बढ़ाया, पर्टिकुलरली 2008 से राजा ने लोकतांत्रिकरण की। अब कितना लोकतांत्रिक है ये, जो मैंने सभी कंट्रीज़ की बात कही, ये कितने लोकतांत्रिक हैं, इनकी क्या प्रक्रिया है, अगर आप देखते हो तो इसमें मोटे तौर पर जो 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 देखने को मिलता है कि अब ये कंट्रीज़ लोकतंत्र की राह पे तो हैं, लेकिन इनमें ये इन कंट्रीज में क्या फर्क है, क्या अंतर है इनकी डेमोक्रेसीज में, किस तरीके का इनका स्ट्रक्चर है, कितना इंस्टीट्यूशंस ये इंस्टीट्यूशलाइज्ड जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे पार्लियामेंट हो, कितना वहाँ पे डेमोक्रेटिक इथोज एंड प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट किया जाता है। तो मैंने बेसिकली जो आप कहें कि द इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट CIA वर्ल्ड फैक्ट बुक के माध्यम से कोशिश किया है कि उनका अपना एक कैटेगराइजेशंस और रैंकिंग है वर्ल्ड वाइड, और आप अगर वर्ल्ड का डेमोक्रेसी इंडेक्स देखते हैं तो 2016 का जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है उसमें हम मोटे तौर पे हम देखने को मिलता है कि वर्ल्ड में केवल 19 कंट्रीज फुल डेमोक्रेसी है। ये अपने आप में अपने आप में एक तरीके का आपको एक स्पष्ट एक पिक्चर देने की कोशिश किया है कि कितने परसेंट पॉपुलेशन, कितना परसेंट कंट्रीज वास्तव में डेमोक्रेटिक है। अब डेमोक्रेटिक है उसका असेसमेंट अगली स्लाइड्स में मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, तो लेकिन मैं अभी आपको एक बेसिक स्ट्रक्चर बेसिक एक डेटाज देने की कोशिश कर रहा हूँ जो मैंने द इंटेलिजेंस इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट से लिया है। 2016 के डेटाज हैं, उसमें 19 देश पूर्ण डेमोक्रेसी हैं, 57 देश फ्लॉड डेमोक्रेसी हैं, इनमें कुछ ना कुछ खामियां हैं, कमियां हैं, अभी प्रॉब्लम्स हैं, दे आर इन प्रोसेस ऑफ इंस्टीट्यूशलाइजिंग डेमोक्रेसी। तीसरे जो अगर आप तीसरी कैटेगरी देखते हो तो 40 देश हाइब्रिड रेजीम है, यहाँ पे बदलाव होते रहते हैं, कभी अनडेमोक्रेटिक है, कभी डेमोक्रेटिक है, जैसे पाकिस्तान को आप देखेंगे 35 साल से ज़्यादा
समय पाकिस्तान 70 साल के इतिहास में 35 साल से ज़्यादा मिलिट्री रिजीम्स के डायरेक्ट डायरेक्ट मिलिट्री रिजीम ने रूल किया है, और जो बाकी के साल हैं उसमें मिलिट्री का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा है मिलिट्री इन डिसीजन मेकिंग एंड प्रोसेस एंड पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस में। और कुछ कंट्रीज़ लगभग दुनिया के 51 कंट्रीज़ अथॉरिटेरियन रिजीम्स हैं। तो इन चीज़ों को मैं पॉपुलेशन वाइज आप देखते हो, डेटा वाइज देखते हो, तो अभी भी अब आप अगर आप देखते हो 34% लोग अभी भी फ्लैट डेमोक्रेसी 34% कंट्रीज़ और यूँ कहे कि 44% देश जो है वो अभी भी फ्लैट डेमोक्रेसीज रखते हैं, उसमें 57 देश में इनमें कमियां हैं, कहने का तात्पर्य ये है। तो ये जो मैं आंकड़े दे रहा हूँ आपको, टेबल सामने दिख रही है, ये मैं अगले जो पार्ट में मैं आपसे डिस्कशन करूँगा। ओके, सो मैं बात कर रहा था कि जो डेमोक्रेसी इंडेक्स 2016 है उसमें अगर आप फुल डेमोक्रेसीज, तो अभी कोई भी देश दक्षिण एशिया का कोई भी देश जिनकी मैं बात कर रहा हूँ अभी भी फुल डेमोक्रेसी की कैटेगरी में नहीं, इंडिया भी फुल डेमोक्रेसी की कैटेगरी में नहीं, लेकिन ज़्यादातर देश या तो फ्लैट डेमोक्रेसी की कैटेगरी में है या हाइब्रिड डेमोक्रेसी की हाइब्रिड रिजीम्स की कैटेगरी में है, और एक कंट्री जिसको कहें अफगानिस्तान अभी भी अथॉरिटेरियन रिजीम्स, वहाँ पे डेमोक्रेसी है लेकिन बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशलाइज नहीं है क्योंकि वहाँ पे तालिबान और हक्कानी नेटवर्क्स अपना शासन थोपते हैं जनता पे, और वो चला आ रहा है। तो मोटे तौर पे मैंने जो आपको डायग्राम दिखाया, लेकिन इससे बड़ा जो आपको अगर कैटेगरी वाइज मैं डिस्कशन करूँगा, कंट्री स्पेसिफिक डिस्कशन करूँगा, कैटेगरी वाइज डिस्कशन करूँगा कि अगर आप ये टेबल देखते हैं और टेबल देखते हैं तो इसमें बड़ी बात आ रही, पहली बात, दो बड़ी जो बात आ रही है इसमें यह है कि भारत अभी भी फ्लैट डेमोक्रेसी है, और भारत का जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो 32 नंबर पे है, 32वां नंबर है अभी भी क्षेत्रीय लेवल पे, जिसमें हम ऑस्ट्रेलिया और एशिया में अगर देखते हैं पोजीशन भारत की तो वो क्षेत्रीय लेवल पे 5वां नंबर है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड ऊपर आते हैं, जापान ऊपर आते हैं, भारत 5वां नंबर है। ऑस्ट्रेलिया और एशिया को अगर आप जॉइंटली देखते हैं तो 5वां नंबर है, लेकिन अगर वर्ल्ड में देखते हैं भारत की अगर जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो
32वां नंबर है. तो इस नंबर पे ये नंबरिंग जो जो रैंकिंग जो स्थापित की गई है, ये बेसिकली स्कोर्स हैं सर्वे के माध्यम से जो इंस्टीट्यूशन ने अपना अपना स्कोर्स आउट ऑफ 10 किस कैटेगरी को कितना स्कोर मिला है, और फिर टोटल जो ओवरऑल स्कोर के आधार पे इन्होंने कैटेगराइजेशन किया है. जैसे हम देखते हैं कि जो ओवरऑल स्कोर है इंडिया का वो 7.81 है 2006 के डेमोक्रेसी इंडेक्स में, यानी आउट ऑफ 10 7.81 पॉइंट्स भारत को मिलता है. और अगर जो इंडिकेटर्स हैं, जो डिफरेंट इंडिकेटर्स है जिनके आधार पर डेमोक्रेसी का असेस करने की कोशिश किया है कि ये फ्लैट डेमोक्रेसी है, ये फुल डेमोक्रेसी है, ये 5 इंडिकेटर्स है. इसमें इलेक्टोरल प्रोसेस एंड प्लुरिज्म पहला है, दूसरा है फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट, तीसरा है पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, चौथा है पॉलिटिकल कल्चर, एंड पाँचवा है सिविल लिबर्टीज. जो ये 5 इंडिकेटर्स हैं, जो मीडिएटिंग वैल्यूज हैं, मैं मोटे तौर पे कहूँगा ये 5 मीडिएटिंग वैल्यूज, इनको कितना कितने पॉइंट्स मिले हैं आउट ऑफ 10, उसके आधार पे ओवरऑल रैंकिंग को निर्धारित किया गया है. और फिर कैटेगराइजेशन किया है कि जिसको सपोज 9 पॉइंट मिले हैं वो फुल डेमोक्रेसी में है, जिसको 9 से नीचे मिले हैं वो फ्लैट डेमोक्रेसी में है. तो अगर भारत के आंकड़े देखते हैं तो इलेक्टोरल प्रोसेस एंड प्लुरिज्म में भारत को 9.5 पॉइंट्स मिले आउट ऑफ 10. यानी कि भारत में इलेक्टोरल प्रोसेस, खासकर जो मैं बात कह रहा हूँ कि जो पीरियोडिक इलेक्शंस जो होते हैं भारत में, आप देखते हो हर 5वें साल पे इलेक्शंस होता है, चाहे वो असेंबली इलेक्शंस हो, चाहे वो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हो, पीरियोडिक इलेक्शंस होता है, लोगों को अपनी चॉइस को निर्धारित करने का मौका मिलता है, लोगों को पार्टिसिपेट करने, इलेक्टोरल प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है और अपनी पसंद की सरकार को चुनते हैं. लेकिन जैसे दूसरा कंट्रीज, अगर आप पाकिस्तान को देखते हैं, तो पाकिस्तान को इलेक्टोरल प्रोसेस एंड प्लुरिज्म में सिर्फ 6 पॉइंट मिले आउट ऑफ 10. कई सालों का आप इतिहास देखोगे कि पाकिस्तान में 1970 तक तो जनरल इलेक्शन ही नहीं हुआ था, और 1970 के बाद से चाहे वो जियाउल हक हो, चाहे वो मुशरफ हो, इनके रेजीम में कोई पीरियोडिक इलेक्शंस नहीं हुआ. 5 साल में इलेक्शन नहीं होता, कभी 8 साल में होगा, कभी 10 साल में इलेक्शंस होता है. तो जो पीरियोडिक इलेक्शंस नहीं होता है तो जनता को अपना वोटिंग राइट्स और जो पार्टिसिपेशन का अधिकार है इलेक्टोरल प्रोसेस में पार्टिसिपेशन, और यूँ कहें कि आपको सरकार चुनने का जो अधिकार है वो जनता को नहीं मिलता. और इसीलिए पाकिस्तान हाइब्रिड डेमोक्रेसी में, अगर वर्ल्ड रैंकिंग अगर आप पाकिस्तान की देखते हैं तो 111वां रैंकिंग है पाकिस्तान का 111, और क्षेत्रीय लेवल पे एशिया और ऑस्ट्रेलिया में अगर देखते हैं तो अभी भी पाकिस्तान 21वें नंबर पे है. और अगर आप कंपैरिजन करते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में, तो जो ओवरऑल स्कोर है भारत का 7.81 है, वहीं पाकिस्तान का 4.33 है. आधा का अंतर है, ऑलमोस्ट आप कहिए कि हाफ वे है पाकिस्तान को. अभी भी वहाँ का जो इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे इलेक्टोरल इलेक्शन कमीशन है, चाहे जुडिशरी है, उनको अभी भी इंस्टीट्यूशलाइज होने की ज़रूरत है. और इलेक्टोरल प्रोसेस का मैंने आपको बताया कि भारत को 9.58, तो वहीं पाकिस्तान को 6 मिलता है. फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो गवर्नेंस है, जो फंक्शनिंग है गवर्नमेंट, जिसमें करप्शन का इश्यूज भी इन्वॉल्व हैं, फंक्शनिंग ऑफ गवर्नमेंट भारत को 7.50 पॉइंट्स मिलते हैं आउट ऑफ 10, वहीं पाकिस्तान में 5.36 मिलता है. तो आप देखिए कि अंतर कंट्रीज़ के बीच में, चाहे कोई भी कंट्री जो इनके बीच में मोटे तौर पे अंतर देखने को मिलता है. और सबसे बड़ा जो फ़र्क मेरे को देखने को नज़र आ रहा है कि पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन ऑफ द पीपल, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में भारत को 7.22 आउट ऑफ 10 स्कोर मिलता है, वहीं पाकिस्तान को 2.78. मोटे तौर पे अगर आप इन कंट्रीज़ को
को आप आप देख रहे हैं और इन कंट्रीज़ के पॉलिटिकल पार्टिसिपेशंस को दूसरे कंट्रीज़ आपस में अगर कंपैरिजन कर रहे हैं तो भारत का स्कोर इन सब से बहुत ऊपर है। दूसरे नंबर पे अगर देखते हैं तो श्रीलंका आता है, तीसरे नंबर पे बांग्लादेश आता है और चौथे नंबर पे अगर आप देखेंगे कि नेपाल चौथे नंबर पे आता है, पांचवे नंबर पे भूटान आता है, छठे नंबर पे अगर आप देखेंगे तो पाकिस्तान आता है और फिर उसके बाद अफगानिस्तान आता है। तो जो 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 ये इंडेक्स टेबल है कि आप देखिए कि रैंकिंग में तो मोटे तौर पे मैं ये कहूँगा कि सभी दे आर इन प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेटाइजेशंस, कि डेमोक्रेसी की तरफ मूव कर रहे हैं, इंस्टीट्यूशनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, बट देर आर डिफरेंसेस एंड दैट दीज डिफरेंसेस आर इन डिग्रीज और इनमीडिएटिंग वैल्यूज़ के माध्यम से, चाहे वो सिविल लिबर्टीज़, आप सिविल लिबर्टीज़ की आप कहते हैं इंडिया का स्कोर आउट ऑफ 10 9.12 अभी भी हमारे यहाँ, चाहे वो प्रेस की स्वतंत्रता हो, चाहे वो बोलने की स्वतंत्रता हो, हर तरीके की स्वतंत्रता लोगों को दी है, मूवमेंट की और एसोसिएशन की फ्रीडम दी गई है। लेकिन दूसरे कंट्रीज़ में आप देखते हैं कि चाहे वो पाकिस्तान में अभी भी 5 पॉइंट्स हैं आउट ऑफ 10, अफगानिस्तान में तो बहुत ही कम है, लेकिन भूटान में भी क्योंकि वहाँ पे अभी भी मोनार्की है वहाँ पे, तो कंपैरिजन बहुत अलग है। अगर पॉलिटिकल कल्चर, जिसमें पॉलिटिकल कल्चर, पार्टिसिपेशन ऑफ डिबेट्स, राइट टू स्पीच, एक दूसरे की जो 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 डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है उसमें लोगों की भागीदारी, जो फीडबैक देना, अगर आप उनमें भी अंतर देखते हैं, हालांकि भारत भी इतना इंस्टीट्यूशलाइज नहीं है, अभी भी राइट टू पार्टिसिपेशन तो है, लेकिन कल्चर ऑफ पार्टिसिपेशंस, यू कैन एजुकेशन फॉर पार्टिसिपेशंस वी डू नॉट हैव टिल डेट। तो भारत को भी बहुत ज़्यादा मार्क्स इसमें नहीं है, 5.63 आउट ऑफ 10 पॉइंट्स मिलते हैं। पाकिस्तान में तो बहुत ही कम है, 2.50, लगभग अफगानिस्तान और पाकिस्तान की एक ही स्थिति है, लेकिन श्रीलंका इसमें फेयरली अच्छा किया हुआ है, 6.5 पॉइंट्स हैं आउट ऑफ 10, नेपाल में भी 5.63 है। कि ये पीपल्स पार्टिसिपेशन, पॉलिटिकल कल्चर, अवेयरनेस ऑफ द पीपल अबाउट डिसीजन मेकिंग एंड पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस में किस तरीके का के लोगों का अवेयरनेस है। तो मैं मोटे तौर पे अगर मैं आप देख रहा हूँ कि भारत श्रीलंका बांग्लादेश भारत और श्रीलंका अभी फ्लॉड डेमोक्रेसी है। श्रीलंका में प्रॉब्लम खासकर अगर आप देखते हो उसका इंटरनल इश्यूज़ देखते हो, तो जो एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स श्रीलंका में 30 साल तक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को डैमेज किया, वहाँ पे एक तरीके से जो मेजोरिटी माइनॉरिटी इंटरफेस था और उसमें मेजोरिटी कम्युनिटी सिंहला मेजोरिटी कम्युनिटी ने माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ की वॉइस को सप्रेस करने का कोशिश किया, उनको इक्वल राइट्स नहीं दिए, और आप कहें कि जो प्रोविंशियल जो ऑटोनॉमी की बात कही थी 1987 के पीस अकॉर्ड में, उसको भी ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। तो जो डेमोक्रेसी का ग्राफ है वो श्रीलंका में नीचे चला गया। अभी भी वर्ल्ड रैंकिंग अगर आप श्रीलंका की देखते हैं तो 66 वर्ल्ड रैंकिंग है और रीजनल लेवल पे भी अभी 12वें स्थान पे है। बांग्लादेश को अगर आप देखते हैं स्पेसिफिकली, बांग्लादेश में उन्होंने उनका जो मूवमेंट था, खासकर जो 1947 से 1971 तक बहुत कुछ हद तक डेमोक्रेटिक मूवमेंट था, मोबिलाइजेशन था, पीपल्स पार्टिसिपेशन था, दे वर डिमांडिंग फॉर मोर सिविल एंड पोलिटिकल राइट्स एंड पीपल्स पार्टिसिपेशन इन डिसीजन मेकिंग, दे वर डिमांडिंग फॉर इक्वल इकोनॉमिक एंड राइट टू पार्टिसिपेट्स एंड जॉब in Pakistan, but they were denied by the Pakistani political elites. So वहाँ पर पाकिस्तान के खिलाफ बांग्लादेश में एक मूवमेंट उनका चला, वो डेमोक्रेटिक मूवमेंट था। लेकिन 1971 में जो एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया शेख मुजीबुर रहमान ने, चार पिलर जो चार
खम्बे उसको कहें कि सेकुलरिज्म, सोशलिज्म, डेमोक्रेसी और बंगाली नेशनलिज्म, उसका एक तरीके से उस पर जो सबसे बड़ा जो झटका लगा कि जब शेख मुजीबुर रहमान को 1975 में असैसिनेट कर दिया गया और मिलिट्री जियाउर रहमान के अंडर में मिलिट्री रिजीम वहाँ आ गया, तो वहाँ पर जो डेमोक्रेसी की हत्या कर दी गई, जिसके लिए बांग्लादेशियों ने अपने आप अपनी जान को अपने आप को सेक्रीफाइज किया, वो 1975 में फिर से मिलिट्री रिजीम के अंडर में चला गया। बांग्लादेश 1975 से 71 तक मिलिट्री के द्वारा रूल किया गया, लेकिन उसके बाद कोशिश प्रयास किए गए वहाँ की जनता ने, वहाँ के पीपल्स पार्टिसिपेशन ने, लोगों ने वहाँ पे पीरियोडिक इलेक्शंस कराए, और चाहे वो केयर टेकर के गवर्नमेंट के अंडर में कराए, और बार बार अल्टरनेटिव गवर्नमेंट्स आप कहें, पहले बीएनपी की, फिर अवामी लीग की, फिर बीएनपी की, फिर अवामी लीग की, लेकिन अभी भी वहाँ पे जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, जो कहें आप कहें कि अभी भी कन्फ्रंट्रेशनल पॉलिटिक्स डोमिनेट कर रही है बांग्लादेश में, तो वो डेमोक्रेसी अभी बहुत कुछ हद तक इंस्टीट्यूशनलाइज नहीं हो पाई है, क्योंकि जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज है पार्टिसिपेट नहीं करती है, मिलिट्री का भी कुछ ना कुछ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कभी कभी इंटरफेरेंस रहता है, तो प्रॉब्लम है। अगर आप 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 नेपाल को देखते हैं आज के दिन, खासकर 2006 के बाद से, जब जब सेवन पार्टी अलायंस ने एक सहमति डेवलप की 2006 में मोनार्की को ख़त्म कर, पहला सबसे पहला जो डिमांड था कि रिपब्लिकन स्टेट घोषित किया जाए, दूसरा कहा कि नेपाल को सेकुलर स्टेट घोषित किया जाए, और तीसरा कि जो काडर है उसको रॉयल नेपाली आर्मी में इंटेग्रेट किया जाए। तो इस तरीके का जो डिमांड था उसके आधार पे वहाँ पे मोनार्की को ख़त्म कर दिया गया और नेपाल एक रिपब्लिकन स्टेट हो गया, लेकिन अभी भी जो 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 पॉलिटिक्स थी वो बहुत कुछ हद तक आप कहिए कि बहुत कुछ हद तक काठमांडू सेंट्रिक थी, जैसे कि बांग्लादेश में ढाका सेंट्रिक पॉलिटिक्स रही, वहीं नेपाल में काठमांडू सेंट्रिक पॉलिटिक्स रही, और उसमें जो दूसरे जो रूरल एरियाज, खासकर जो तराई रीजन है जिसमें मदेसीज हैं, थारूज हैं, उनको उनके पार्टिसिपेशन को बहुत कुछ हद तक इंश्योर नहीं किया गया, और उनको आप कहिए कि उन जो कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रोसेस चला, जो नेपाल कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का दो बार चुनाव हुआ, 2008 में हुआ, फिर 2014 में हुआ, उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन 2015 में दिया, उस कॉन्स्टिट्यूशन को मदेसी लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, कहा कि ये इंक्लूसिव नहीं है, ये समावेशी नहीं है, हमको जो तराई रीजन के क्षेत्रों को क्षेत्र को इक्वल पार्टिसिपेशन देना दिया जाना चाहिए था, वो नहीं दिया गया, फेडरल स्ट्रक्चर पर भी ऑब्जेक्शंस था। तो एक तरीके से जो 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 डेमोक्रेसी ट्रांजिशन जो पीरियड था, जो डेमोक्रेटाइजेशन की तरफ मूव कर रहा था, उसमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क लगता रहा, और आज भी अगर आप नेपाल को देखते हैं कि अब जनरल इलेक्शन की तरफ मूव कर रहा है, 2017 के आखिर में जनरल इलेक्शन होना है 2015 के कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से, और उसमें जो नेपाली कांग्रेस और जो आप कहिए कि सेंटर टू राइट जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो उनका एक अलायंस बना है जिसका नेतृत्व तो नेपाली कांग्रेस कर रही है, और दूसरा अगर आप नेपाल में देखते हैं कि जो सेंटर टू लेफ्ट जिसमें वामपंथी माओवेस्ट कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल और दूसरा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल यूएमएल इनका एक अलायंस बना है, और तीसरा एक मदेसी अलायंस भी वहाँ पर, तो ये अलायंस जिस तरीके का अलायंस बना है, कितना नेपाल में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो पाएगी, कितना कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से वहाँ पे डेमोक्रेसी इंस्टीट्यूशनलाइज हो पाएगी, ये एक अपने आप में बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो मैं आपको कंट्री स्पेसिफिक आपको जो जो एक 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 आपको बता रहा हूँ कि कहाँ क्या प्रॉब्लम है, क्या चैलेंजेज हैं इन कंट्रीज़ में, खासकर अगर आप ट्रेंड के रूप में देखते हैं इन कंट्रीज़ में, तो ट्रेंड में मोटे तौर पे सभी साउथ एशियन कंट्रीज़ में जो एक ट्रेंड नज़र आता है, पहला सबसे बड़ा जो ट्रेंड है कि अभी भी चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो बांग्लादेश हो, चाहे नेपाल हो, चाहे श्रीलंका हो, सभी में डायनेस्टी रूल्स अभी भी बरकरार है,
चाहे श्री माओ भंडार नारके चंद्रिका कुमार तुंगे उनका अपना एक अपना डोमिनेंस अपनी डायनेस्टी चली, वहीं पे बांग्लादेश में मुजीबुर रहमान और जियाउर रहमान के अपना अपनी डायनेस्टी चली जा रही। मुजीबुर रहमान की बेटी शेख हसीना भी प्रधानमंत्री है और जियाउर रहमान की वीडो खालिद बेगम खालिदा जिया प्रधानमंत्री रही है, उनकी बीएनपी की अध्यक्ष है। वहीं आप नेपाल में जाएंगे तो आपको लगेगा कोइराला फैमिली, सुशील कोइराला वॉज द प्राइम मिनिस्टर एंड कोइराला फैमिली का डोमिनेंस नेपाल की पॉलिटिक्स में रहा है। आप अगर पाकिस्तान में जाते हैं तो आप देखिए पीपीपी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चाहे जरदारी हो, बिलाल भुट्टो हो, जो उनका अपना प्रभुत्व है उन्हीं, और यूँ कहें कि लीडर सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये सब लीडर सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टी है, उनकी आइडेंटिटी लीडर से जुड़ी हुई है। आप अगर रिसेंट पॉलिटिकल अनसर्टेनिटीज़ पाकिस्तान में देख रहे हो तो खासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाब पीएमएल नवाज में आप देखते हैं कि अभी नवाज शरीफ को प्रधानमंत्री पद से हटना पड़ा, उनके ऊपर करप्शन चार्जेज प्लॉटेड किए गए एक तरीके से, जो एसआईटी बनी उसमें आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी की मिली भगत से उनको पनामा केस को खोलकर उनके खिलाफ आरोप साबित किए गए, उनको प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और खोकान अब्बासी को पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बनाया। लेकिन अभी भी जो लड़ाई है अगर आप देखते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में, कि अब प्रधानमंत्री अब उनका जो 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 वारिस कौन होगा, प्रधानमंत्री अगला प्रधानमंत्री कौन बनेगा, शहबाज शरीफ जो उनके भाई हैं जो पंजाब के मुख्यमंत्री है वो बनेंगे या आप कहेंगे नवाज शरीफ की जो बेटी हैं वो प्रधानमंत्री बनेगी। इस तरीके का जो अभी जोड़ तोड़ चला जा रहा है, नवाज शरीफ को एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहता, उनकी बेटी को प्रमोट करना नहीं चाहता, वहीं पे एस्टेब्लिशमेंट ने कोशिश किया है कि शहबाज शरीफ के साथ में हाथ मिलाया जाए, गठबंधन किया जाए, क्योंकि उनको बहुत कुछ हद तक इमरान जो पे भरोसा नहीं है, इमरान खान पे भरोसा नहीं है, तो वो भरोसा उस सेंस में नहीं है कि वो जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे। तो एक जो जोड़ तोड़ की राजनीति आज के दिन पाकिस्तान में चल रही है वो डेमोक्रेसी को वीक करती है, जहाँ पे आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट का डायरेक्ट पॉलिटिकल सिस्टम में इन्फ्लुएंस है। लेकिन मोटे तौर पे अगर आप देखते हैं कि इन्हीं सभी पॉलिटिकल पार्टीज में, भारत में आप देखिए चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो बीएसपी हो, चाहे वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज आप देखिए कि या तो लीडर सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टीज हैं बहुत सारी, चाहे महाराष्ट्र में चले जाओ, बंगाल में चले जाओ, बिहार में चले जाओ, उत्तर प्रदेश में चले जाओ, हर जगह राजस्थान में चले जाओ, कि या तो वो डायनेस्टीज़ रूल कर रही हैं या फिर लीडर सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टीज हैं। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज तो सिर्फ लीडर से के बियॉन्ड कुछ नहीं है, उनका अपना एक अपना वे। और जो सबसे बड़ी बात, सभी कंट्रीज देखो एक कॉमन करेक्टरिस्टिक की मैं बात कर रहा हूँ कि सारे कंट्रीज में, चाहे साउथ एशिया के कंट्रीज में को अगर एक एक को आप देखते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उसमें देर आर लेक ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन विद इन पॉलिटिकल पार्टीज, कि जो पीरियोडिक इलेक्शंस नहीं होते हैं, अगर इलेक्शंस होते हैं तो फॉर्मेलिटीज होती है, दोबारा से चुन लिया जाता है, जैसे कि अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने नवाज शरीफ को दोबारा से अध्यक्ष चुन लिया गया, वही बातें चाहे आप इंडियन नेशनल कांग्रेस के देखिए कि कब राहुल गांधी, ये बात डिसाइडेड है कि राहुल गांधी ही प्रेजिडेंट बनेंगे, ये चीज़ें हैं। अब अगर आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज चाहे वो समाजवादी हो चाहे उसमें जरूर निश्चित रूप से अभी कई चीज़ें फैमिली के बीच में ही झगड़ा था, लेकिन आप देखिए कि कोई किसी तरीके का पार्टी के लेवल पे इलेक्शंस नहीं होते हैं और बहुत सारी जो नई जो पॉलिटिकल पार्टीज सत्ता में आ रही है वो भी उस तरफ मूव कर रही हैं, वहाँ पर भी डायनेस्टी रूल्स और लेक ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन स्पष्ट तौर से नज़र आता है। और ये करेक्टरिस्टिक सिर्फ भारत में नहीं, ये पाकिस्तान में भी है, ये बांग्लादेश में भी है। बांग्लादेश में आप देखिए कि पार्टी जो अवामी लीग के प्रेजिडेंट शेख हसीना रही हैं और बीएनपी के प्रेजिडेंट खालिदा जिया कंटिन्यूसली, और जातिया पार्टी का प्रेजिडेंट
HMS साध रहे हैं तो नियमित रूप से देखने को मिलता है. वहीं पर अगर आप जाओगे श्रीलंका में तो श्रीलंका में माओइस्ट और चंद्रिका कुमार तंगे लॉन्ग टर्म तक पार्टी प्रेसिडेंट रही. उधर नेपाली कांग्रेस में भी बहुत कुछ हद तक कोइराला फैमिली ने पार्टी को हेड किया है. किसी तरीके का इलेक्शंस नहीं होता है. और जो सबसे बड़ी बात जो इन कंट्रीज़ में होती है, जो उठती है, कि इलेक्शंस भी हो रहे हैं, मान लीजिए पॉलिटिकल पार्टीज़ भी पार्टिसिपेट कर रही है, हर चीज़ हो रही है, लेकिन जो इलेक्टोरल जो सिस्टम है, अगर वो सचमुच किसी से प्रभावित है और डोमिनेटेड है, तो वो मस्तान्स मसल्स मैन जो पावरफुल लोग हैं वो कंट्रोल कर रहे हैं. और आप कहें कि मनी सेंट्रिक पॉलिटिकल सिस्टम हो गया है, कि पॉलिटिकल जो पार्टीज़ हैं या लीडर्स हैं मनी का पैसों का इस्तेमाल करके सत्ता में काबिज रहना चाहते हैं, सत्ता का इस्तेमाल करके सत्ता में काबिज रहना चाहते हैं और मस्तान्स को का इस्तेमाल करके सत्ता में रहना चाहते हैं. तो ये मोटे तौर पे जो ट्रेंड देखने को मिलता है, और जो सबसे बड़ा ट्रेंड खासकर पाकिस्तान और बांग्लादेश में देखने को मिलता है. जी सर, हमारे पास एक कॉलर है वाराणसी से, इनसे बात कर लेते हैं. हेलो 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 जी, अपना नाम बताएं और अपना प्रश्न पूछें. जी मेरा नाम पवन है, मैं वाराणसी से बात कर रहा हूं. जी पवन, अपना प्रश्न पूछें. जी मेरा प्रश्न है कि जो चाइना साउथ एशिया में डोमिनेट कर रहा है, इंडिया को टैकल करना चाह रहा है, चाहे वो OBOR हो चाहे स्ट्रिंग ऑफ पर्ल हो, तो भारत को इससे निपटने के लिए क्या करना चाहिए, क्या कर रहा है भारत? देखिए, ये डेमोक्रेसी का सवाल तो नहीं है, मेरे आज के लेक्चर का सवाल नहीं है, लेकिन मैं फिर भी आपके आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा कि भारत ने पिछले कुछ साल से, खासकर 1990 के बाद से और गुजराल के समय से, गुजराल डॉक्ट्रिन आपने सुना होगा, UPA 1, और अभी आप कहें कि नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी आई है, इसमें हमने पड़ोसी देशों के साथ में अपनी पॉलिसी में मूलभूत परिवर्तन किया है. पहली बात तो कि हम कोशिश कर रहे हैं कि क्योंकि चाइना एक अनडेमोक्रेटिक स्टेट है, वन पार्टी सिस्टम है, अनडेमोक्रेटिक फोर्सेज को वो प्रमोट करते हैं, तो एक पहला तो हमने कोशिश किया है कि जो पड़ोसी देश में हम डेमोक्रेटिक ईथो जो वैल्यूज़ हैं उनको स्ट्रेंथन किया जाए. जो पोलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जो लिबरल रेशनल वैल्यूज़ में विश्वास करती है, उनको हम प्रमोट करें, सपोर्ट करें. पहला काम तो ये किया है. दूसरा, हमने अपने स्तर पे, आप कहें कि हमारे अपना बिहेवियर जो पड़ोसी देशों के पास में, ताकि चाइना के इन्फ्लुएंस को हम कम कर सकें, उसमें खासकर जो तीन लेवल पे परिवर्तन आया है, कि पहले हमारे रिलेशंस पड़ोसी देशों के साथ रेसिप्रोसिटी के आधार पे था, वो हमने नॉन रेसिप्रोसिटी, यानी कि हम पड़ोसी देशों की जो ग्रीवेंसीज हैं, जो उनके डेवलपमेंटल नीड्स हैं, उनको नॉन रेसिप्रोसिटी, बिना किसी इच्छा के हम मदद करेंगे. आप अब देखिए कि आज के दिन बांग्लादेश को हमने $6 बिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट दिया हुआ है, अफगानिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, सब जगह हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, उनको उनमें डेवलपमेंट लाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि जो चाइना अपनी कैपिटल को इस्तेमाल करके इन देशों में इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है, उसको मिनिमाइज किया जा सके. दूसरा जो चेंजेज आया है, वो ये आया है कि हमने जो यूनिलेटरली, पहले हम बहुत कुछ डिसीजंस अपने यूनिलेटरली ले लेते थे, लेकिन यूनिलेटरलिज्म से हम बायलेटरलिज्म की तरफ बढ़े, अब बायलेटरलिज्म से हम मल्टीलेटरलिज्म की तरफ बढ़ रहे हैं, कि जो ग्रीवेंसीज हैं, जो पड़ोसी देशों की जो ग्रीवेंसीज हैं, खासकर जैसे हम ट्रांजिट की बात करते थे बांग्लादेश से, कि आप हमको नॉर्थ ईस्ट में जाने की ट्रांजिट के दीजिए, हम यूनिलेटरली और बायलेटरली बात करते थे, लेकिन बांग्लादेश इसके लिए राजी नहीं था. बाद में हमने अपनी इस पॉलिसी में शिफ्ट किया कि नहीं, हम मल्टीलेटरल अप्रोच अपनाएंगे, तो हमने BBIN, आपने सुना होगा, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, इंडिया, एक मोटर व्हीकल एग्रीमेंट पे साइन किया है, और उसमें ये तय किया गया है कि भारत बांग्लादेश के थ्रू नॉर्थ ईस्ट में जाएगा, बांग्लादेश नेपाल जा सकता है, और बांग्लादेश भूटान जा सकता है, भूटानीज बांग्लादेश आ सकते हैं, नेपालीज बांग्लादेश आ सकते हैं. तो एक तरीके से मल्टीलेटरल अप्रोच हमने अडॉप्ट किया है. वाटर का इशू था, उसमें भी हमने मल्टीलेटरल बेसिन वाइज अप्रोच को अडॉप्ट करने का कोशिश किया है. मोटे तौर पर हमने ये भी शिफ्ट किया पॉलिसी में. और जो तीसरा, कि हमने यूनिलेटरलिज्म से कंस्ट्रक्टिव यूनिलेटरलिज्म की तरफ हम बढ़े हैं, कि यानी कि हम पड़ोसी देशों की जो कोई भी किसी भी
तरीके की विपदा होगी, हम उसमें उनका साथ देंगे। जैसे खासकर अगर आप देखते हैं नेपाल में अर्थक्वेक आया, हम बिना उनकी सहायता से, नेपाल की सरकार पहुंचने से पहले हम पहुंच गए। तो हमने कोशिश किया है कि जो चाइना का जो बढ़ता हुआ दक्षिणी एशिया के देशों में जो प्रभाव है, चाहे जो जो एक तरीके से भारत को एनसर्किल कर रहा है और ये कहिए कि आप एंगेज कर रहा है, तो उसको हमने मिनिमाइज करने की कोशिश किया है, उनमें पड़ोसी देशों में कॉन्फिडेंस डेवलप करने की कोशिश किया है और उसमें विकास, भारत की तरफ से जो विकास की पहल हो सकती है उस विकास को लाने की कोशिश किया गया है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल जो आज का मैं कह रहा हूँ कि जो प्रॉब्लम्स क्या आ रही है, कि प्रॉब्लम ये हो रही है कि वहाँ पे कन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स हो रही है, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस मजबूत नहीं हो रहे हैं पड़ोसी कंट्रीज में। चाहे आप कोई भी कंट्री की मैंने बात की, चाहे नेपाल की कही या मैंने बांग्लादेश की कही या मैंने पाकिस्तान की कही, श्रीलंका कही, सभी ट्रांजिशन फेज में हैं। सभी कंट्रीज ज़्यादातर तो हाइब्रिड रेजिम्स हैं, इसमें श्रीलंका को छोड़ के जो फ्लॉड डेमोक्रेसी में आता है। तो इसमें जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इंस्टीट्यूशलाइज करने की जरूरत है, गवर्नेंस की जरूरत है, ताकि जो बाहर की जो अनडेमोक्रेटिक फोर्सेज हैं, खासकर चाइना, इसमें हस्तक्षेप ना कर सके, अपना प्रभाव ना बढ़ा सके, अपना कैपिटलिज्म और इन्वेस्ट के माध्यम से यहाँ के इन कंट्रीज को लुभा ना सके। जी, हम धन्यवाद देना चाहेंगे प्रोफेसर संजय भारद्वाज जी को, इनके माध्यम से आज हमें एक बार फिर एक अहम विषय पर जानकारी प्राप्त करने का मौका मिला। सो डियर फ्रेंड्स, यू आर रिक्वेस्टेड टू गिव ए फीडबैक्स फॉर दिस पर्टिकुलर लेक्चर ऑन info.cec@nic.in। योर फीडबैक्स, योर सजेशंस एज वेल एज योर क्वेश्चंस आर इम्पोर्टेंट फॉर अस। Do write to us at info.cec@nic.in, of course. And we are going to upload this lecture on YouTube very soon for you. Keep watching us, keep writing us. We will be meeting again soon. Till then, take care. Goodbye. Thank you, sir. Thank you once again. Thank you.